अपने इस वीडियो में हम अपने वेंडर्स को पेमेंट करना सीखेंगे कि हम किस तरह से वेंडर्स को पेमेंट करते हैं तो व्यूअर्स वेंडर्स को पेमेंट करने के लिए सबसे पहले हम वेंडर्स के अकाउंट्स में जाकर देखते हैं कि हमारे पास किस वेंडर का कितना बैलेंस मौजूद है हमारे पास एक ही वेंडर मौजूद है मोबाइल जोन कराची जिसके जिसके साथ हमने ट्रांजैक्शन की है अगर हम उसका बैलेंस चेक करें वेंडर्स एंड पेबल्स में जाके व्यूवर्स तो यहाँ पर आप वेंडर्स बैलेंस समरी में देखेंगे कि हमने 55,100 पे करना है बेसिकली हमने इससे मर्चेंडाइज जो है वो ज्यादा परचेज की थी लेकिन इलेवन

बैंकिंग के मेन्यू में से जाके फंड्स ट्रांसफर कर देता हूँ और डेट मैं आज की ही सिलेक्ट रहने देता हूँ और फंड्स ट्रांसफर फ्रॉम सेविंग अकाउंट यानी मैं सेविंग अकाउंट से रकम ट्रांसफर कर रहा हूँ अपने ए बी एल चेकिंग अकाउंट के अंदर क्योंकि मुझे अपने चेकिंग अकाउंट के जरिए इस वेंडर को पेमेंट करनी है और मैं इसमें से टेन थाउजेंड जो है वो ट्रांसफर कर रहा हूँ और इसको मैं नरेशन में या नोट लिख देता हूँ टू पे मोबाइल ज़ोन कराची और सेवन क्लोज कर देता हूं विवर जो ही मैंने ऐसे किया आप देख रहे हैं कि अब मेरे दोनों बैंक अकाउंट में सिक्सटी सिक्सटी थाउजेंड मौजूद हैं क्योंकि बैंक अल हबीब से सेविंग अकाउंट से सिक्सटी थाउजेंड मैंने ट्रांसफर किए हैं ए बी एल चेकिंग अकाउंट के अंदर और अब मैं इस बिल की अदायगी कर सकता हूँ तो विवर्स बिल, बिल को पे करने के लिए मैं अपने होम स्क्रीन से पे बिल को सिलेक्ट कर सकता हूँ या फिर अपने मेन्यू में से वेंडर्स के मेन्यू को सिलेक्ट करके यहाँ पे भी पे बिल का ऑप्शन मेरे पास मौजूद है मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ विवर्स यहाँ पर आपके पास वो तमाम बिल्स आ जाएंगे जो अभी तक आपने अदा नहीं किए होंगे और यहाँ पर अभी तक चूंकि एक ही बिल है इसलिए मैं इसको चेक करता हूँ इसको मैंने जो ही चेक बॉक्स में इसको चेक किया है तो व्यूअर्स बेसिकली इस बिल की अमाउंट थी 66,500 उस 66,500 में से हमने जो क्रेडिट लिया था वो 11,400 का लिया था ये मर्चेंडाइज वो है जो हमने उसे रिटर्न कर दी थी और व्यूअर्स जो हमें डिस्काउंट मिल रहा है क्योंकि हम विद इन डिस्काउंट पीरियड पे कर रहे हैं इसे तो हमें थर्टीन थर्टी का डिस्काउंट मिल रहा है तो हमें डिस्काउंट को सेट करना पड़ेगा तो हम सेट करते हैं डिस्काउंट को डिस्काउंट को सेट करने के लिए व्यूवर्स हमें यहाँ पर डिस्काउंट का एक अकाउंट चाहिए क्योंकि जब हमें किसी वेंडर की तरफ से डिस्काउंट मिलता है, तो हमारे लिए डिस्काउंट रिसीव होता है और वो इनकम होता है तो हमें एक अकाउंट और क्रिएट करना पड़ेगा यहाँ पर डिस्काउंट अकाउंट और यहां से मैं एड न्यू का ऑप्शन सेलेक्ट करके और अकाउंट टाइप में मैंने इसको इनकम है लेकिन मैं इसको अदर इनकम करता हूं क्योंकि जो डिस्काउंट रिसीव है वो अदर इनकम होती है और अकाउंट नेम लिखता हूं डिस्काउंट uh, रिसीव या डिस्काउंट फ्रॉम from... या आप यहां पे लिख सकते हैं डिस्काउंट फ्रॉम क्रेडिटर्स या डिस्काउंट फ्रॉम वेंडर्स और इसको मैं सेव एंड क्लोज कर देता हूं और व्यूअर्स इसको मैं डन कर देता हूं जो ही मैंने डन किया ये देखिए आपके पास डिस्काउंट की अमाउंट भी आ रही है साथ ही साथ मुझे क्रेडिट्स को भी सेट करना है क्रेडिट्स से मुराद मैंने वो मर्चेंडाइज जो रिटर्न की हुई है वेंडर को उसका भी इसमें बिल में एडजस्ट करना है इसलिए मैं क्रेडिट्स को भी सेट करता हूँ और क्रेडिट्स को सेट करने के लिए मैंने जूँ ही इसके बटन पर क्लिक किया देखिए आपके पास वो डिटेल आ गई है जो रिटर्न हमने की थी मर्चेंडाइज इलेवन की मैं इसे डन कर देता हूँ देखिये जूही मैंने डन किया बेसिकली जो अमाउंट बाकी पे करने वाली रह गई है वो है फिफ्टी इस फिफ्टी को अमाउंट को मैं दोबारा से आपको एक्सप्लेन कर दूँ कि बेसिकली 66,500 की मर्चेंडाइज हमने परचेज की थी उसमें से 11,400 की मर्चेंडाइज हमने जो है वो रिटर्न कर दी थी और 1330 का हमें डिस्काउंट अवेल हो रहा है इस तरह से हमें 53,770 थ्री जो है हंड्रेड पे करना है और मैं इसको पे सिलेक्टेड बिल को जो ही मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे देख रहे हैं आपके हमारे पास जो अकाउंट मौजूद है दोनों अकाउंट्स मौजूद हैं ए बी एल चेकिंग अकाउंट भी मौजूद है बैंकल हबीब सेविंग अकाउंट भी मौजूद है तो मैं चेकिंग अकाउंट के जरिए इसकी पेमेंट कर रहा हूं, तो मैं इसको सेलेक्ट करके पे सिलेक्टेड बिल को जब क्लिक करता हूँ तो देखिए हमारा जो बिल है वो पे हो चुका है और अब हमारी जो अमाउंट है वो जीरो होगी हमारे उस वेंडर के अकाउंट में हमारे पास कुछ रकम जो है वो मौजूद नहीं होनी चाहिए क्योंकि हमने उसको तमाम की तमाम अमाउंट पे कर दी है यहाँ पे व्यवर्स अगर आप चाहें तो इसको चेक भी प्रिंट कर सकते हैं या इसको सिंपल आप डन कर दें तो मैं सिंपली इसे डन कर देता हूँ और व्यवर्स अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा बैंक अकाउंट से क्या सिचुएशन है और साथ ही साथ हमारा वेंडर जो है वो इस वक्त क्या सिचुएशन शो कर रहा है तो मैं रिपोर्ट्स के मैन में से जाके वेंडर्स एंड पेवल्स के ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे वेंडर बैलेंस डिटेल या वेंडर बैलेंस समरी जो भी आप देखना चाहें ये दोनों एक जैसी चीजें हैं देखिए व्यवर्स जो हमारा मोबाइल जोन कराची था उसका बैलेंस इस वक्त जीरो नजर आ रहा है आपको और उसकी जीरो नजर आने की वजह ये है कि हमने सिक्स सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड की मर्चेंडाइज परचेस की थी इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड की मर्चेंडाइज हमने रिटर्न कर दी थी

पहले हमारे और हमने ट्वेंटी थाउजेंड की पेमेंट जो है वो हमने ट्रांसफर भी किया था ए बी एल सेविंग अकाउंट में और दस हजार हमने इस अकाउंट में ट्रांसफर किया था ए बी एल सेविंग अकाउंट से इस तरह से सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड एंड थर्टी रुपीज इस वक्त हमारे अकाउंट में बकाया मौजूद है